हाय गाइस, आए हो आप सब अच्छे होंगे। आज मैं आपको एक चीज़ बनाने वाली हूँ जो आपके फ़ायदे के लिए और आपकी खांसी जुकाम के लिए ठीक रहेगा। आपको बस पहली चीज़ ठंडी चीज़ नहीं खानी है और शहद बादाम मिक्स करके खाने हैं। और आपको गाइस इन दवाइयों में से कोई दवाई नहीं ट्राई करनी है। खांसी जुकाम कोई सी भी नहीं, बस आपको शहद और बादाम खाने हैं और कुछ नहीं खाना। आपको गाइस रोटी खानी है लेकिन ठंडी नहीं खानी, गरम खानी है। और सब्जी कुछ भी ठंडा नहीं खाना, बस गरम गरम खाना है। ठंडा खाओगे तो गाइस आपके और गले में खांसी जुकाम हो जाएंगे और आपकी एलर्जी हो जाएगी। सॉरी गाइस। और आप बस यही चीज़ ट्राई कीजिए और कुछ करेंगे कृपया करके। आपके घर पे शहद है तो मंगा लीजिए। देखो गाइस वो रखा हमारा शहद। आपके घर पे अगर शहद है तो प्लीज़ कृपया करके मंगाएं। अगर आपको नहीं अच्छा लगता है तो मत कीजिए, लेकिन हाँ मैं सच बोल रही हूँ। मेरी खांसी हुई थी, इस महीने हुई थी, मैंने बस ये दोनों चीज़ खाई थी। और हाँ ये माता लिख लेना तो मेरे पास उसके भी बारे में दवाई नहीं लेनी। आपको बादाम दही खाने, दही बतासे खाने आपको। बाय गाइस, मिलेंगे फिर अगले वीडियो में। वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और जो नए आए हो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। बाय गाइस, सो मच।